भैया? कौन आया है? कौन आया है? कौन आया है भैया? कौन आया है? मिठू ये कौन है? कौन है ये? अरे कहना क्या चाहते हो? कहाँ जा रहे हो? बाहर जाना घूमने घूमने करने? बाहर जाना है? खत्म हो गया भैया। आ जाओ। मैटर। हाँ मिठू है। किसका बच्चा है? पापा मिठू है।